हमारे साथ जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारे लॉजिकल माइंड चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपके इस एपिसोड में और आप देख रहे हैं मजेदार पहेली पार्ट 3 और लेकर आया हूँ आपके लिए पूरे 5 मजेदार पहेली, जिसमें हर पहेली के जवाब देने के लिए आपको मिलेंगे 10 सेकेंड का समय। तो आइए देखते हैं कि आप कितने पहेली का जवाब दे पाते हैं। पहेली नंबर 1, ऐसी कौन सी चीज है जो कितनी भी चले मगर कभी थकती नहीं? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। इसका जवाब जीव है, जीव। पहेली नंबर 2, कौवा उड़ता है आसमान में मगर रहता है कहाँ? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। इसका जवाब है पानी में, क्योंकि मगर यानी मगरमच्छ। पहेली नंबर 3, औरत का ऐसा कौन सा रूप है जिसे हर कोई देख सकता है लेकिन उसका पति नहीं देख सकता? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। इसका जवाब है विधवा रूप। पहेली नंबर 4, ऐसी कौन सी चीज है जो पानी पीते ही मर जाती है? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। इसका सही जवाब है प्यास। पहेली नंबर 5, ऐसी कौन सी चीज है जिसे तोड़ने पर आवाज नहीं आती? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। विश्वास है इसका सही जवाब।